हाँ जी, हमारा नाम निगत है, गुजरात से आए हैं। मेरे घुटने में दर्द है, 6 माह हो गया। मैंने बड़े इलाज कराए ने तो लेकिन कह रहे हैं कि ऑपरेशन होगा कि घुटने के 3 बाल है, एक टूटा हुआ है, ऑपरेशन होएगा तो ठीक होएगा। तब इधर किसी ने बताया तो इधर आए हैं, तो अल्लाह ताला शिफा दे।